السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے جی۔ میں آ گیا جی پیجنز کے روم میں، اور پیجنز جو ہے نا وہ مجھے دیکھ کے اپنی اڑان بھر رہے ہیں، کبھی دائیں جا رہے ہیں کبھی بائیں جا رہے ہیں، اور بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں۔ تو ابھی جی ان کا دانہ پانی میں نے نہیں کیا، ابھی ان کا دانہ پانی بھی کرنا ہے، اور آپ کو پیجن کا ریویو بھی کروائیں گے ساتھ ہی ساتھ، اور اسیل چکس کا ریویو بھی کروائیں گے۔ پیچھے میرے دیکھے جی اسیل چکس بول رہے ہیں، چوجے میرے جو ہے نا اسیل کے بول رہے ہیں، اور انہوں نے شور مچایا ہوا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ کہہ رہے جی ہمیں کھولو، ہم نے باہر جانا ہے۔ تو باہر کو ابھی موسم بہت زیادہ خراب ہے، تو موسم کی مناسبت کے حساب سے انہیں باہر نکالنا پڑے گا۔ جیسے ہی موسم ٹھیک ہوگا تو انہیں باہر ہم نکالیں گے، اور آپ کو ان کا ریویو بھی کروائیں گے۔ سنو جو ہے نا، یہ جو مہینہ جا رہا ہے آپ جانتے ہیں سب لوگ، یہ جو مہینہ جا رہا ہے یہ ہے جی محرم الحرام کا مہینہ۔ یہ بہت ہی مقدس مہینہ ہے محرم الحرام کا، اس میں بندے کو عادی اور انکساری کے ساتھ کم رہنا چاہیے، نہ کہ جو ہے نا ہنسی مذاق کرنا چاہیے۔ تو چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور آگے شیئر کریں۔ آپ کو آج ریویو کروائیں گے، تو چلیے چلتے ہیں۔ لہٰذا یہ بس آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے میں نے نا جو ٹرے ہے اس کے اندر میں نے روٹی ڈالی تھی، چاول ڈالے تھے۔ انہوں نے چاول تو نہیں کھائے، نہ روٹی انہوں نے کھائی ہے، تھوڑے بہت انہوں نے کھائے ہیں جو نیچے گرے ہوئے تھے۔ ابھی جو ہے نا باقی سارے ویسے کے ویسے ہی ہیں، پڑے ہوئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ پانی ہے، پانی کی جو تھیلی ہے ابھی تک بھری ہوئی ہے، یعنی کہ پانی کا جو کین ہے وہ ابھی تک بھرا ہوا ہے، ابھی تک خالی نہیں ہوا۔ پانی ابھی ان کا چینج کریں گے، اور ان کو بھی آج باہر تھوڑا نکالیں گے تاکہ یہ باہر چل پھر رہے۔ میں نے کل پرسوں میں نے صفائی کی تھی سارے کیج کی، تو ابھی دیکھیں گے کیا صورت حال بن گئی ہے۔ صورت حال یہی ہے کہ جب انہوں نے کھانا ہے تو انہوں نے کچھ گند پہ انہوں نے ڈال رہی ہے، لیکن باہر کا جو موسم ہے بہت زیادہ خراب ہے، جس کی وجہ سے باہر انہیں میں نہیں نکال پا رہا۔ تقریباً آج دو دن ہو گئے ہیں ان کو باہر نہیں نکال پا رہے۔ میرے ویور سے یہ دیکھیں جی، یہ اوپر بلیک میں ایک پیر بیٹھا ہوا ہے، یہ جی ہمارے بھائی ہیں، ایک حیدر علی بھائی، ان کو ماڈل میں پیر بہت ہی پسند ہے، یہ ماڈل میں پیر ہے۔ تو وہ کہہ رہے تھے کہ جلدی سے نا مجھے نا ویڈیو بنا کے دکھایا۔ تو یہ بس چلتے ہیں آگے، آپ کو تھوڑا ریویو کروائیتے ہیں پیجنز کا، اور پیجن سے کیا کیا کر رہے ہیں۔ پہلے تو آپ یہ دیکھیں جی، یہ جو پیجنز ہیں نا یہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، اور یہ میرے خیال میں ایک پیر لگا ہوا ہے، یہ وائٹ اور بلیک باڈی، بلیک باڈی وائٹ ٹیل، یہ دونوں ہے نا ایک پیر لگا ہوا ہے۔ اور وہ دیکھیں جی یلو کا وہ پیر بیٹھا ہوا ہے اوپر، یلو بھی لگا ہوا ہے، ریڈ سیلن بھی لگا ہوا ہے ہمارا، اور سلور بھی لگا ہوا ہے۔ اور سلور کی جو یہ جو بھی میلا ہے، یہ دیکھیں ابھی تھوڑا تھوڑا اپنا نا منہ تھوڑا تھوڑا اوپر اٹھاتی ہے، یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی گردن گھماتی ہے، یہ چھوٹی چھوٹی، ابھی اتنی نہیں ٹھیک ہوئی لیکن ٹھیک ہو گئی ہے، چلنا پھرنا لگ رہی ہے، ریورس گیئر نہیں رہتی، پیچھے کو نہیں جاتی ہے، نہیں پہلے پیچھے کو بہت جاتی تھی، آگے چلتے ہیں جا کر کھاتے ہیں۔ یہ دکھاتے ہیں جی آپ کو، یہ میرے پاس ماڈل میں لگا ہوا ہے پیر ایک بلیک کا، یہ جی بلیک ماڈل میں ہے، یہ بلیک فینٹیل نہیں ہے، یہ بلیک ماڈل ہے لیکن فینٹیل میں ماڈل ہے،
लगता इंडियन फैंटेल ब्लैक कलर में मॉडल पेयर है ये वाला, माशाल्लाह से अच्छा पेयर है, वेल एंड गुड है। और आपको थोड़ा आगे चलते हैं जी, वो भी दिखाते हैं। हमारा जो ना सेल्फ येलो है वो आपको दिखाते हैं जी, उसको मैंने कल बाहर निकाला था सेल्फ येलो को, लेकिन उसमें ना इतनी ना वो नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है कि ये देखना ये बैठा रहता है यहाँ से। अभी मैंने इसको उठाया है, अभी इसको मैंने उठाया है, ये यहाँ पे ना बैठा रहता है गेट में, तो इसको मैंने कल बाहर निकाला था, थोड़ी चोंच वगैरह मार रहा था, लेकिन बाद में ना फिर ये सेट हो गया। जैसे मैंने इसको यहाँ पे खुला छोड़ा ना, यहाँ पे अंदर यहाँ पे एक अंदर लग गया था गड़बड़, तो मैं कल ढूंढता रहा इसे, मुझे मिला ही नहीं। मैंने देखा यार कि ये ना एक साइड पे बैठा हुआ था, पीछे करके बैठा हुआ था। ले जी हमारा ब्लैक बॉडी वाइट टेल पेयर एक लगा हुआ है माशाल्लाह, और मेडिसिन की लगाई हुई है मैंने, जिसे कहते हैं यहाँ पेंशन लगाई है, पेंशन लगाई है जिनकी, और अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है। ये नया वाला पेयर आपको मैंने बताया था कि ये नया वाला पेयर लगाया हुआ है, इसको सेट होने में कम से कम भी ना 10 दिन लगेंगे, इस पेयर को 10 या 12 दिन लगेंगे इसको सेट होने में। और इसकी देखे टेल से फुल ऊपर उठाई हुई है फीमेल ने, ये मेल है ये वाला, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छा पेयर हमारा ये वाला। अभी आपको रिव्यू करवाते हैं जी रेड टेल का, सॉरी ब्राउन टेल का, ब्राउन टेल क्या कर रहा है, उससे पहले आपको रिव्यू करवाएंगे। ये जो ऊपर बैठे हैं ये आपस में लड़ रहे हैं, अभी मैं इनको कहूँगा कि ना लड़े तो ये मुझे मारते हैं। देखिए अभी ये हट गए हैं, अभी लड़ नहीं रहे, तो आगे चलते हैं जी, आपको दिखाते हैं जी रेड टेल, रेड टेल क्या कर रहा है और उनका जो बच्चा है वो क्या है कर रहा है। ये देखें जी पिजन के, ये देखें ये सारे खाने की मैंने सफाई की थी, छोटा सा खाना है तकरीबन, तो मैंने सोचा था मैं रोज़ मैं ना इनकी सफाई किया था, लेकिन नहीं वो बात नहीं बनी, क्योंकि रोज़ ना मैंने उनको टाइम भी देना पड़ता है, तो इसलिए ना मुहर्रम और हराम के महीने में ना टाइम बहुत कम होता है मेरे पास। बच्चा माशाल्लाह बैठा है जी, विटामिन बी इनको दिए जा रहे हैं रोज डेली बेस पे, और बहुत अच्छे जी माशाल्लाह जा रहे हैं ये मेरे चिक और पेयर। बाकी ये है कि आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं जी ब्लैक टेल, ब्लैक टेल क्या कर रहा है। ब्लैक टेल जी ये देखिए, ब्लैक टेल ये मेल है, इसकी ना ये आँख छोटी रहती है मेल की, पता नहीं क्यों कैसे क्या बात है। और वो देखेंगे वो पीछे बच्चा है, और ये जी मैंने कल यहाँ पे आलमंड को यहाँ पे सेट कर दिया, मैंने आलमंड को मैंने ना यहाँ पे सेट कर दिया। देखिए आलमंड हमारा जी इधर सेट हो गया है माशाल्लाह से, और इसकी जो फीमेल है ना, अभी इसकी फीमेल को ना वो ट्रॉफी वाले कैप खुलवा के देंगे, तो ये सेट हो जाएगी, A1 गुड हो जाएगी। और इसी के साथ जाके चलते हैं जी रेड टेल की तरफ। रेड टेल देखें जी हमारा रेड टेल बैठा जी अंडे के ऊपर, उसकी फीमेल बैठी है अंडे के ऊपर, और मेल देखें जी ये सामने खड़ा हुआ है आपके। रोशनी इधर कम है इसी आपको कम नज़र आ रहा है। येलो की तरफ चलते हैं, येलो येलो क्या कर रहा है, येलो टेल देखें जी, दोनों बच्चे बड़े हो गए हैं, और वो फीमेल और वो मेल। मैंने ये कल परसों जब सफाई की थी तो मैंने ये दोनों को बाहर निकाल लिया था, चारों को, मेल और फीमेल को भी, और इनके बच्चों को बाहर निकाल लिया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये ठीक जा रहे थे और बहुत अच्छे जा रहे थे। ये
आपकी सपोर्ट चाहिए बस, आपकी सपोर्ट से मुझे पता है कि जब सपोर्ट होती है किसी बंदे की तो बंदा कितना ऊपर चला जाता है, और बंदे को खुद भी नहीं पता होता कि बंदा क्या कर रहा होता है। लेकिन अगर आपकी सपोर्ट मुझे मिल गई तो ये काम ये चल पड़ा, ये सारा सारा सेटअप जो है ना चल पड़ा 8-1। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो है कुछ ना कुछ जो है ना हो जाएगा माशाल्लाह से, आगे से ज़्यादा ब्रीड स्टार्ट हो जाएगी। वो देखिए वो मेल है वो जो ऊपर बैठा हुआ है, ये देखिए यहाँ पर मैंने एक बर्तन रखा हुआ है जी, वैसे रखा हुआ था तो ये यहाँ पे बैठना शुरू हो गया, ये येलो बॉडी और ग्रे टेल। तो उसके बाद इसके साथ एक लगा हुआ जी रेड टेल का, ये रेड टेल का पेड़ है, इसके साथ लगा हुआ जी रेड टेल की फीमेल लगी हुई है, इसने खुद को खुद ही सेट की है, मैंने कुछ भी नहीं किया, ना मैंने इसको लगाया ना मैंने कुछ को किया, ये खुद को खुद ही सेट हो रहे हैं। ये देखें ये दोनों ये मेल हैं येलो के बिग साइज़ में, और ये फीमेल है रेड टेल में बिग साइज़ में, ये फीमेल है रेड येलो टेल में, और ये मेल है ब्लैक टेल में। माशाल्लाह से जी बहुत अच्छा जा रहा है। और आपको मैं चूज़ों को थोड़ा सा रिव्यू करवा दूँ, चूज़े देखें जी, चूज़े बाहर का रास्ता देख रहे हैं कि बाहर कैसे निकालेंगे, इनमें से ये एक ना आंखें बंद कर लेता है बार बार, ये देखें ये वाला ये आंखें बंद करता है, इसका इसको मैंने कल दी थी वैक्सीनेशन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है, ए वाना गुड है, इसको मैंने ज़्यादा बंद किया हुआ है क्योंकि ये मारता है सबको। और ये देखिए इसका लोग बताइए बच्चा, और हमारा सिल्वर का मेल और ब्लैक टेल फीमेल, रेड शेडल उन्हें बैठ गया और अपनी फीमेल को उसने घेर दिया हुआ है, और फीमेल अपना एग देगी, एग देगी जो फिर ये एक मेरे पास ये भी है ब्लैक क्वालिटी में, ये नीचे बैठा हुआ है ब्लैक क्वालिटी में, हाँ जी ये ब्लैक क्वालिटी में ये पहले को दिखाया मैंने, एक और है वो देखें जी, एक वो ऊपर है वो देखे बैठा हुआ ब्लैक क्वालिटी में, वो ब्लैक क्वालिटी में बैठे हुए, ये ब्लैक क्वालिटी में मेरे पास तो 4-5 पीस हैं 6-7। लंगड़े वाला पीस नीचे क्यों बैठा है वो चेक करते हैं, वैसे बैठा हुआ था ऐसी कोई खास बात नहीं थी, येलो का पीस बैठा जी देखें एग के ऊपर, एग दिए हुए हैं इसने, और हमारा जो येलो का जो बच्चा है ये देखें येलो का बच्चा देखें बैठा हुआ है, मेडिसिन को दी जा रही है डेली बेस के ऊपर, लेकिन आज मेडिसिन नहीं देंगे, आज इंशाल्लाह वो करेंगे आज इनका नाम नागा करेंगे, आज इनको मेडिसिन बिल्कुल नहीं दी जाएगी। और आपको बता तो है कि 2 दिन मेडिसिन और 2 दिन सादा पानी चलता है, तो इसी लिहाज से फिर जो है ना करना पड़ता है। तो इसी के साथ देंगे मुझे इजाज़त, ओके जी अल्लाह हाफिज़, अपना रखिए ख्याल और मुझे रखिएगा दुआ में याद, चैनल को यूँ ही मेरा सब्सक्राइब करते रहें, वीडियो को लाइक करते रहें और आगे शेयर करते रहें, थैंक यू जी। तो ये बार कैसी लगी आपको मेरी वीडियो, अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें, इसी के साथ देंगे मुझे इजाज़त, ओके जी अल्लाह हाफिज़।